अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आज हम बना रहे हैं चिकन चीज़ी बॉल्स। इसके लिए हमने 5 पोटैटो लेकर उसको अच्छे से बॉईल कर मैश कर लिया और 400 ग्राम चिकन लेकर, बोनलेस चिकन लेकर उसको भी बॉईल कर चॉपर से चॉप कर अपने पोटैटो में मिला लिया। अब हम एक मीडियम साइज़ की प्याज लेकर उसको भी चॉपर में बारीक चॉप करके मिला लेंगे। 1 टीस्पून हमने चाट मसाला लिया है, 1 टीस्पून नमक, 1/2 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, क्रश रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर। इन सभी को हम आलू, प्याज और चिकन के मिक्सचर में अच्छे से मिला लेंगे। अब हम एक बाउल में 2 टेबलस्पून मैदा और 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लेकर एक थिक सी स्लेरी बना लेंगे। ये स्लेरी ज़्यादा गाढ़ी नहीं होना चाहिए क्योंकि हम इससे अपनी चिकन बॉल्स को कोट करेंगे। ये हमने 3 ब्रेड को मिक्सर में चलाकर उसका ब्रेड क्रम्स बना लिया। अब हम चीज़ लेंगे। ये मेरी डाइस वाली चीज़ है, आप मोज़रेला चीज़ को भी ग्रेट कर डाल सकते हैं। इसमें हमने 2 टेबलस्पून के करीब मायोनीज़ ऐड करी। अब हमने थोड़ा मिक्सचर पोटैटो वाला और चिकन वाला मिक्सचर हम लेते जाएंगे और उसमें बीच में 1/2 टीस्पून चीज़ और मायोनीज़ का मिक्सचर फिल करेंगे। फिर उसको हाथों से अच्छे से गोल करेंगे, राउंड शेप देकर। हम कॉर्नफ्लोर और मैदा वाली स्लेरी में डिप करेंगे और ब्रेड क्रम्ब से इसको कोट कर देंगे। इसी तरह से हम अपनी बाकी की बॉल्स भी रेडी करते जाएंगे। और सभी को हम तैयार करने के बाद आधे घंटे के लिए फ्रिज में फ्रिज में साइड करने के लिए रख देंगे। देखिए, बीच में फिलिंग रखकर 1/2 टीस्पून और हम राउंड शेप देते जाएंगे और स्लेरी में डिप करने के बाद हम ब्रेड क्रम्ब से कोट करेंगे। अगर मैदा और आपको उसकी स्लेरी नहीं बनाना है तो आप एक एग लेकर उसमें थोड़ा सा मिल्क लेकर उसकी भी स्लेरी बनाकर कर सकते हैं। देखिए, ये आधा घंटा हो गया, हमने इसको रेफ्रिजरेटर से निकाल लिया है। अब ये बिल्कुल सेट हो चुकी हैं। अब हमने मीडियम फ्लेम पर ऑयल को हीट कर लिया है। इसमें हम एक एक करके अपनी सारी बॉल्स डालते जाएंगे। एक बार में 4 या 5 डालेंगे। 5 मिनट तक हमें इसे बिल्कुल भी टच नहीं करना है। 5 मिनट बाद जब इसका अच्छा सा गोल्डन कलर होने लगेगा तो हम इसको टर्न कर देंगे। ये बहुत झटपट बनने वाला स्नैक्स है। अगर आपके पास पहले से पोटैटो बॉईल होंगी तो ये बहुत आसानी से बन सकता है किसी भी मेहमान के लिए। देखिए, इस पे अच्छा सा गोल्डन कलर आने लगा है।
हल्के हल्के टर्न करते हुए हम इसको बनाएंगे ताकि इसका शेप बिगड़े नहीं। अब हम इन सभी को निकाल कर एक स्ट्रेनर में रखेंगे, या फिर आप एक प्लेट में टिश्यू पेपर रखकर उसमें भी निकाल सकते हैं, जिससे एक्सेस ऑयल निकल जाए। ये ऊपर से बहुत ही क्रंची बनकर तैयार होती हैं और अंदर से एकदम सॉफ्ट होती हैं। देखिए मीडियम आंच पे बनने से ये एकदम मेल्ट हो गया है चीज़ इसका। तो तैयार है हमारी